कफ रोगों की सबसे अच्छी चिकित्सा है। सारी दुनिया में आप जहाँ भी रहते हो आपको गीला अदरक जिंजर जो है मिल जाएगा। उसको कूट करके आप 1 चम्मच उसका रस निकाल लें और 2 चम्मच या 1 चम्मच हनी मिला लें। मिला करके आप सुबह शाम पिएं। गर्म पानी में डाल करके भी ले सकते हैं, वो सबसे बढ़िया उपाय कफ के लिए। यदि आप ड्राई जिंजर सूखा हुआ जिसको सूंठ बोलते हैं, सौंठ काली मिर्च उसको पीस करके यदि पाउडर करके थोड़ा हनी के साथ चाट लें तो भी कफ खत्म हो जाता है। और यदि मान लीजिए अदरक को, लविंग को और काली मिर्च को पानी में बॉयल करके उस पानी को भी पीते हैं तो भी कफ खत्म हो जाता है। कफ को खत्म करने के लिए ठंडा पानी ना पिएं, दही ना खाएं, खट्टी चीज़ें ना खाएं, ये आपको ध्यान रखना चाहिए।